स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से हमारा यूट्यूब चैनल सक्सेस की तलाश में। तो देख सकते हैं दोस्तों, आज का हमारा वर्क है इतने सारे बोर्ड को एक साथ करना है। इसका जो इतना सारा वायर है इसको भी व्यवस्थित करना है हम लोगों को। एक ये वाला बल्ब है नाइट लैम्प, इसको करना है। एक ट्यूबलाइट है, इसको ऑन करना है और सभी बोर्ड को एक में डालना है, एक बोर्ड में कन्वर्ट करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग लाइट बंद कर देंगे। लाइट बंद करने से दोस्तों इसका करंट सप्लाई बंद हो जाएगा। और यहीं पर भगवान का मंदिर है। सबसे पहले हम लोग प्रणाम कर लेते हैं भगवान को। जय। तो चलिए दोस्तों हम लोग अब शुरू करते हैं वीडियो। इसको हम लोग अच्छे से रिपेयरिंग करके देंगे, अच्छा दिखे भी और कंफ्यूजन भी मत हो। इसमें क्या दोस्तों, कभी भी शॉर्ट सर्किट होगा तो बहुत ज़्यादा आग पकड़ सकता है। तो दोस्तों गांव में मिट्टी के घरों में इसी तरह का वायरिंग हुआ रहता है। जैसे जैसे ज़रूरत रहता है उसके हिसाब से सब वायरिंग कर दिए रहते हैं। तो कस्टमर का कहना है इसको एक में कन्वर्ट कर दो और साफ सफाई कर दो, इसका अच्छे से दिखना चाहिए। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हम लोग सबसे पहले लाइट बंद कर दिए हैं और पूरा का पूरा वायर काट लेंगे हम लोग। अच्छे से देखकर कौन सा वायर कहाँ का है ये देख लेंगे और पूरा कटिंग करके इसको एकदम फ्रेश वायरिंग करेंगे हम लोग। तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले वायर अलग अलग कर रहे हैं, कौन सा वायर किसका है। उसके बाद इसमें एक बोर्ड लगाएंगे, एक नया वाला बोर्ड लाए हैं, उसको भी दिखाऊंगा आपको। भगवान को सम्मान पूर्वक नीचे उतार देंगे इसको। तो यहाँ पर रख देते हैं दोस्तों। भगवान को कभी उल्टा नहीं रखता और उसको नीचे सुला कर नहीं रखते, उसको ऐसे खड़ी रखते हैं। एक टन सप्लाई है, ये एक टन सप्लाई होगी और तो 2 टन फेस न्यूट्रल है जी। ठीक, तो देख सकते हैं दोस्तों इस वाले बोर्ड में अलग से फेस न्यूट्रल आया है और इस वाले बोर्ड में अलग से फेस न्यूट्रल आया है। बहुत पहले का सब काम है दोस्तों, पहले लोग ऐसे ही करते थे, उतना अच्छे से जानकारी नहीं होता था, लेकिन काम चलाने के लिए कर देते थे। तो इसको हम लोग सब एक करेंगे। चल काट दो। ठीक दोस्तों हम लोग काट दिए इसको। वही क्या चीज़ क्या है, ये वापिस हो गएगा, वापिस ये वापिस गया है दोस्तों। इसका कोई पॉइंट नहीं है, इसको बाहर निकाल दिया बस। खींच तो अच्छा इंचल देगा, एक टन के काम है। हाँ, तो देख सकते हैं दोस्तों इसी वायर को अंदर डाल के शॉर्टकट में काम कर दिया था इसके लिए। तो हम लोग इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों बहुत सारा वायर कम हो चुका है। और ये कहाँ चीज़ वगैरह से पूरा हंगिर इसके जो डायरेक्ट जोड़ इसमें उड़ा लाते हैं। हाँ। अच्छा ठीक। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें कितना बड़ा खेल था, इतना सारा वायर दिख रहा था, लेकिन अब यहाँ आया है सिर्फ 2 वायर, फेस और न्यूट्रल। और पहले देख रहे थे यहीं पास सबका कनेक्शन एक में करके अंदर घुसा दिए थे, तो हम लोग भी कंफ्यूज हो गए थे इसमें। सीधा कोई देना। तो देख सकते हैं दोस्तों एक बोर्ड हम लोग बाहर, और ये हो गया दोस्तों तीसरा वाला बोर्ड। थोड़ा सा अच्छा ठीक। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग इसको साफ कर देते हैं, क्योंकि इसमें कप का जाला लगा हुआ है ना, कप का। होल्डर नहीं है लगाने के लिए, नहीं डायरेक्टर रहेगा सब। बटन चालू करो, चालू। थोड़ा ही गाना सरका दे। गुड।
देख सकते हैं दोस्तों, इसको ठोकने के लिए हम लोग ले लिए बटन कीला। बटन कीला में दोस्तों अच्छे से मजबूत आ जाता है, पकड़ अच्छे से आ जाता है। तो दोस्तों हम लोग इसमें 3 कीला लगाए हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे हम लोग कीला लगाएंगे तो ये यहाँ से उखड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा स्पेस नहीं है, 3 अंगूर का ही स्पेस है इसलिए। तो दोस्तों हम लोग इसमें अच्छे वाला वायर लगाएंगे, मल्टी वाला वायर। देख सकते हैं हमारे हाथों में मल्टी वायर है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग पहले बोर्ड में वायर लगाने से पहले इसका फेस न्यूट्रल चेक कर लेंगे, क्योंकि फेस जो है बटन में कटना चाहिए और फेस को हमेशा बटन में ही देना ज़रूरी है। सबसे पहले हम लोग चालू करेंगे, उसके बाद इसमें टेस्ट करेंगे कि कौन सा वायर फेस है और कौन सा वायर न्यूट्रल। उसके बाद ही दोस्तों हम लोग वायरिंग करेंगे। तो यही वाला वायर फेस है दोस्तों, देख सकते हैं अभी अच्छे से दिख रहा है। तो इसको हम लोग बटन में देंगे ताकि इसमें कूलर पंखा कभी भी चलाए तो फेस हमेशा कटे रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग पावर को कर दिए हैं आप। उसके बाद हम लोग वायरिंग कर रहे हैं। तो ये दोस्तों न्यूट्रल, तो न्यूट्रल को न्यूट्रल में लगा देते हैं। और ये है दोस्तों हमारा फेस का वायर, जिसको हम लोग बटन में कनेक्ट कर रहे हैं। दोस्तों आप जब भी वायरिंग करें, इसको मेन इसका एमसीबी रहता है या कटआउट रहता है, उसको निकाल कर चालू लाइन में कभी ये वाला काम मत करिए, क्योंकि धोखा कभी भी हो सकता है। और दोस्तों अगर आप किसी के घर बोर्ड बनाने जाते हैं तो उसमें कोशिश करिए अच्छे से अच्छा बटन स्विच का प्रयोग करें। बटन है, स्विच है, सॉकेट है। तो मैंने अच्छे वाला बटन लिया है, आप देख सकते हैं। अगर आप बोर्ड वगैरह का काम करते हैं तो बताना ये वाला स्विच कौन सा कंपनी का है, मुझे विश्वास है आप बता सकते हैं बिल्कुल भी। अब ये दोस्तों हमारा ट्यूबलाइट का वायर फेस और न्यूट्रल, इसको हम लोग बगैर चेक करे डाल देंगे कि कौन सा फेस है कौन सा न्यूट्रल, क्योंकि फेस बोर्ड से जाना है, ट्यूबलाइट से फेस बोर्ड में नहीं आना है। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग इसमें नाइट लैंप लगा रहे हैं। लगाने के बाद थोड़ा अच्छा दिखेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसको हम लोग वाला होल्डर, दीवार वाला होल्डर बना चुके हैं, झूलने वाला होल्डर को। तो दोस्तों आपके पास अगर कला है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, नए नए टेक्निक अपना सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग तीनों लाइट का न्यूट्रल एक में जोड़ दिए हैं और इसको कोई एक पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। इसमें है नाइट लैम्प का न्यूट्रल और ट्यूबलाइट का, और एक ये वाला वायर है जो बाहर का लाइट जलता है इसमें। तो इसके लिए इसके एक न्यूट्रल को एक में जोड़ दिया है और इसको डायरेक्ट हम लोग किसी एक पॉइंट पर न्यूट्रल कर देंगे। तो दोस्तों आपके पास हथियार भी अच्छा वाला होना चाहिए, अच्छा कंपनी का, नहीं तो दोस्तों ये खुलता नहीं है अच्छे से, अगर ज़्यादा टाइट हो जाए तब। वो हम जोड़ देंगे में। तो ये दोस्तों एक प्लग से दूसरा प्लग में आया था न्यूट्रल, और इसमें दोस्तों एक ही वायर था, इसलिए हम लोग सभी वायर को इसी में कनेक्ट कर रहे हैं। तो हमारा न्यूट्रल का काम हो चुका है। अब फेस को बटन में जोड़ देंगे, 3 बटन में। तो एक फेस को इसमें डाल दिया, एक लाइट का।
देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग तीनों वायर का वायरिंग कर चुके हैं और हमारा सभी वायर चालू भी हो चुका है, सभी बटन चालू भी हो चुका है। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी बोर्ड कितना अच्छा लग रहा है और कचरा भी पूरा साफ हो चुका है। तो काम करने में भी मज़ा आता है दोस्तों। ऐसे जब कोई काम ख़राब हो गया होता है उसको अच्छा करने में मज़ा आता है। अब दोस्तों आखिरी प्रोसीजर चल रहा है हम लोगों का। बटन को हम लोग क्या बोलते हैं, नट बोल्ट को हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं। तो ये दोस्तों बाहर का बल्ब लाइट और ये है ट्यूबलाइट का, देख सकते हैं, और ये है नाइट लैम्प का, और ये है ये शायद बाहर का है, एक का खाली का है, ये बाहर का जी देख लेते हैं। कहाँ पास है जी बल्ब? इसमें बल्ब नहीं क्या जी? तो देख सकते हैं दोस्तों ये भी ग्लो हो चुका है, मतलब हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। और देख सकते हैं ये सब पैरा रखा हुआ है जानवरों के लिए। मिट्टी का घर है, देख सकते हैं, जबरदस्त। इधर भी जानवरों के लिए पैरा। यह है जानवरों को पानी पीने का कोटना। तो हम लोग दोस्तों इसका 3 पिन प्लग को चेक करेंगे ये काम कर रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों फैन चलने लगा है, अब बंद हो गया, देख सकते हैं। इसमें चेक कर लेते हैं, इसमें भी चल रहा है, ठीक है। इसमें भी चल रहा है, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों हम लोग टेस्टर लगा के कि हमारा फेस कट रहा है कि नहीं बटन से। देख सकते हैं बटन में ही है फेस। तो दोस्तों कभी भी बोर्ड रिपेयरिंग करें फेस कटना चाहिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा धोखा होता है। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर लगातार रिपेयरिंग से संबंधित वीडियो आता रहता है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।